हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। आज हम एक और ओनरशिप रिव्यू कर रहे हैं। ये मेरे बाइक का चौथा ओनरशिप रिव्यू है। और देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस बार मैं वीडियो में ज़्यादा गाइस नहीं करूँगा। तो ये फोर्थ सर्विसिंग है और इस सर्विसिंग में जाहिर सी बात है ऑयल चेंज हुआ है और फिल्टर बहुत ही ख़राब हो गया था फ्रेंड्स। और देख सकते हैं कितना चली है गाड़ी अपनी, दिख रहा होगा तो आपको। और ये देखिए फ्रेंड्स, न्यू इंडिकेटर आपको पता ही होगा। और फ्रेंड्स, बहुत दिन हो गए अपने बाइक को, कहीं भी ख़राबी नहीं हुई है। बस एक चीज़ का प्रॉब्लम है गाइस, सॉरी गाइस बोल रहा हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका सस्पेंसर कुछ ज़्यादा ही सॉफ्ट है, इसको ऊपर करना है। और अगर आपको कोई क्वेश्चन होंगे तो ज़रूर पूछिए। अभी गाड़ी धुली नहीं है तो फिर आप कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं। एकदम गंदी दिख रही होगी लेकिन चमक भी रही है, एकदम अच्छे से रखता हूँ। इंडिकेटर तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। आपको चालू करके दिखा देता हूँ। ये लेफ्ट का एकदम ही अच्छा इसका लाइटिंग है, देख सकते हैं। हाँ, इसका विजिबिलिटी बहुत ही तगड़ी है, देख सकते हैं आप। ये राइट साइड का तो इंजन से बहुत ही गंदा साउंड आता है इसमें से, आपको सुना देता हूँ मैं। लगता है बजाज की हर गाड़ी में ऐसे ही साउंड आता है। सेल्फ मार, ओ रुक जाइए फ्रेंड्स, अभी गाड़ी गियर में है। थोड़ा बेकार एंगल आ रहा है, यही प्रॉब्लम होता है, न्यूट्रल नहीं लगता फ्रेंड्स। लेकिन मेरे पास एक्सपीरियंस है, एक बार में लग जाता है। और यहाँ पे इंजन को चालू करते हैं। ये आपको सुनाई दे रहा होगा किट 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 की। तो फिर से चालू करते हैं, फिर से। तो फ्रेंड्स देखिए, इग्निशन ऑन कर रहा हूँ मैं और ये मैंने सेल्फ लिया। अरे यार, फ़ोन आ गया। तो आपको इंजन का साउंड सुना देता हूँ। ये यहाँ पे इग्निशन ऑन कर रहा हूँ मैं और ये सेल्फ ले रहा हूँ फ्रेंड्स। देखिए एकदम लाइट दिखा रहा हूँ आपको। किट किट की आवाज़ आ रही होगी, आपको सुनाई दे रहा होगा तो हेडफोन लगा लीजिएगा ताकि अच्छे से सुनाई दे। और एग्जॉस्ट पर भी आपको ले चलता हूँ, देखिए। सर्विसिंग कराने गया था तो टैपेट का प्रॉब्लम था। भैया बोले कि 200 से 300 के आसपास पड़ेगा, तो मैं चेंज करा लूँगा, उसके बाद आपको अच्छे से बताऊँगा। अगर कोई डाउट होगा तो कमेंट कर दीजिएगा। तो वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। सपोर्ट करते रहिए ताकि मैं वीडियो डालते रहूँ।